हेलो एवरीवन। क्या आपको गले में अक्सर हिचकिचाहट और ड्राई कॉफ होता है और आपको सारे डॉक्टरों ने कह दिया कि आपका चेस्ट नॉर्मल है, थ्रोट भी नॉर्मल है? तो दोस्तों, ये लैरिंगोफेरिंजियल रिफ्लक्स मतलब LPR ये हो सकता है। लैरिंगोफेरिंजियल रिफ्लक्स मतलब पेट में जो एसिड और साथ में जो पेट में जो अन्न है, ये जब आपके गले तक पहुंच जाता है, इसके कारण ये सिम्टम्स आ सकते हैं। इसका सही इलाज है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन। इसमें आप थोड़ा थोड़ा करके दिन में 6-7 बार आप खाना खाइए। ज़्यादा हेवी फूड आपको नहीं लेना है और आपको रात का मील जो है जल्दी लेना है। ये सब चेंजेस करके भी आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो हमें एक एंडोस्कोपी करके ये देखना चाहिए कि कहीं आपका फूड पाइप के निचले हिस्से में जो वॉल्व है, कहीं वो लूज तो नहीं, कहीं वहाँ हाइटस हर्निया तो नहीं। या तो कई बार ऐसे पेशेंट्स में हमको एच पाइलोराई इन्फेक्शन मिलता है स्टमक में, जिसे ट्रीट करने से आपको आराम हो सकता है। So friends, get yourself evaluated for the LPR today.